Okay, Arshan. So before the vacations, we discussed different types of panelings and different materials that you can use for paneling. And I gave you guys an assignment, right? असाइनमेंट था कि आपको इन सारे मटेरियल्स के कॉस्ट, रेट, अवेलेबिलिटी, साइजेस एंड ग्रेड्स सब पता करने हैं. डिड यू डू दैट? मैम, यू सेड ओनली फॉर द जिप्सम बोर्ड्स। नो, जितने पढ़ा दिए थे उन सब के क्या कौन कौन से मटेरियल्स पढ़ा दिया था? मैम, वी हैव कवर्ड जिप्सम बोर्ड एंड वी वर डूइंग वुड प्लास्टिक कॉम्पोजिट। ओके, तो जिप्सम का किया. मैम, इट इज नॉट कम्प्लीट। सम पार्ट ऑफ इट इज डन बट नॉट एवरीथिंग इज बीन ओके, कवर्ड। कितना जो भी किया है वो बताओ. कितना पार्ट कंप्लीट हुआ था जितना वो तो बता दो. इवन इफ इट्स अ लिटिल बिट, I इट डज got some अ information about the length. गुड. It was about 6.5 to 6 feet to 1400 feet available in India. राइट. And the thickness of the board ranges from 8 mm to 18 mm. ओके, आर दे अवेलेबल इन मोर साइजेस और जस्ट दैट? मैम, दे रेंज बिटवीन 8 to 18, एज इन 8, 9.5, 12.5, 15, 16, 18. नो, साइजेस नॉट थिकनेस. मैम, दे कैन बी कस्टमाइज्ड बिटवीन द रेंजेस ऑफ आई सपोज 6 to 14.8 फिट. ओके, एंड दे आर एंड ऑल्सो अवेलेबल एज टाइल्स. यस मैम. ओके, सो वी वर डिस्कसिंग वुड प्लास्टिक कॉम्पोजिट बोर्ड्स लास्ट टाइम, राइट? यस मैम. एंड वी हैड टॉक्ड अबाउट हाउ इट इज़ ए रिसाइकलेबल मटीरियल एंड इट बिकॉज इट इज़ ए कॉम्पोजिट मटीरियल, इट इज़ अ मिक्स ऑफ वुड एंड प्लास्टिक फाइबर्स. इट हैज़ बोथ द एडवांटेजेस ऑफ वुड एंड प्लास्टिक. सो इंस्टेड ऑफ इट जस्ट बीइंग एन आर्टिफिशली क्रिएटेड प्लास्टिक मटेरियल, इट लुक्स मोर नेचुरल. इट हैज़ बेटर टेक्सचर एंड इट हैज़ मोर ड्यूरेबिलिटी. इट इज़ एनवायरमेंटली फ्रेंडली इन एवरी वे, उसके मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस से लेके उसका लाइफ साइकिल एंड देन उसका सैलवेज भी रिसाइकलेबल होता है. इट्स एनवायरमेंटली फ्रेंडली एंड बिकॉज इट इज़ अ कॉम्पोजिट, इट इज़
Okay, how about we go through all of these points one more time? Because that was a long time ago. So, what plastic composite is a material which is created from a mix of natural wood and plastic fibers? So, wood WPC is wood plastic composite. And that natural wood can either be sawdust. Sawdust is the waste that you get when you're treating or working with wood. Or you can use wood pulp, which is again a waste which is created when you're working with wood. Or you can even use bamboo, peanut hulls. Peanut hulls kya hote hain? Jo moongfali ka chhilka hota hai, hard wala. Wo. And you can even use unused woodworking materials like the bark ya jo bhi rejected part hota hai wood ka when timber is being processed. That can be used and it can be mixed with a plastic polymer and that forms WPC panels. Wood plastic composite can be created entirely from recycled materials collected from C&D operations. C&D operation is construction and demolition. So, recycled wood means C&D से हमें क्या मिलती है? Reclaimed wood होती है, salvaged wood होती है, उसे भी use करके हम लोग WPC panels बना सकते हैं. So, you're reducing waste, वो जो normally landfills में जाएगा, waste create करेगा, उसको use करके we're making a new product. And any waste from wood product manufacturing facilities, jaise humne already discussed kiya, sawdust and wood pulp. And uske upar, we can use WPC ko bhi recycle kar sakte hain. Matlab, once you get reused WPC from a C&D site, from a demolition site, you can use it to make a new WPC panel. So it is a perfectly recyclable commodity. Iska manufacture se leke salvaging tak. Then, because wood plastic composite is created from a substance that starts as a paste, it can be molded to almost any shape and size. And this includes arched, bench arches or bench shapes, meaning WPC में जब हम wood को plastic में mix कर रहे होते हैं WPC बनाने के लिए, तो the whole mixture is in the form of a paste or moldable material. तो उसको हम instead of molding in straight panels, हम लोग उसे bent या किसी भी shape में mold कर सकते हैं. And this इस फ्लेक्सिबिलिटी को हम लोग कलर में भी देख सकते हैं, मीनिंग उस पे उसे किसी भी कलर में डाई कर सकते हैं या कोई भी टेक्सचर प्रिंट कर सकते हैं. एंड इवन बिकॉज इट इज़ मोल्डेड फ्रॉम पेस्ट, तो हम लोग उस पे कोई भी टेक्सचर भी प्रोवाइड कर सकते हैं, मीनिंग यू कैन गेट WPC पैनल्स विच एक्चुअली लुक एंड फील लाइक एक्चुअल वुड. देन wood plastic composite is moisture resistant and rot resistant. Matlab, it is durable against moisture, humidity, and also it doesn't rot, it doesn't corrode, which means ki it will last longer than normal wood because wood is not moisture resistant and it needs to be treated and it needs to be maintained to keep it moisture resistant and to make sure it doesn't rot. And WPC on the other hand is naturally, inherently moisture resistant. You don't need to treat it or keep maintaining it. So uski durability ya lifespan jo hota hai is material ka, it is longer than natural wood. WPC is also more heat resistant than natural wood. Meaning, like we already know, wood
other than a few were species of wood like oak and some other hardwoods, mostly all natural wood is has very poor resistance to fire. It is not fire retardant, except a few hardwoods like oak and walnut. But in spite of being a wood product, manufactured composite wood product, WPC has high heat resistance as compared to wood. And इसकी वजह से WPC एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसे आप ऐसे क्लाइमेट्स में और ऐसी कंडीशंस में भी यूज़ कर सकते हो जहाँ पे यू गेट वेरिएशंस इन ह्यूमिडिटी एंड वेरिएशंस इन टेम्परेचर एंड जहाँ पे नॉर्मल वुड विल बी डिस्ट्रॉयड. WPC इज यूनिकली इक्विप्ड टू हैंडल चेंजेस इन वेदर विद लेस डैमेज दैन एवरेज मटीरियल, मीनिंग एक्सट्रीम चेंजेस इन वेदर झेल सकता है WPC एंड उसके रिजल्ट में एज कम्पेयर टू अदर कंटेम्प्रेरी मटीरियल्स WPC में कम इफेक्ट या डैमेज देखा जाता है. तो उसका मतलब ये हुआ कि वी कैन एक्चुअली यूज़ WPC इन इंटीरियर्स एज वेल एज एक्सटीरियर्स सक्सेसफुली. मतलब यू कैन यूज़ वट एवर यू वॉन्ट वेर एवर यू वॉन्ट, बट WPC को हम लोग सक्सेसफुली यूज़ कर सकते हैं एक्सटीरियर्स में भी एंड इंटीरियर्स में भी. This shows these are WPC panels. हाँ yes शिवम. ज़्यादातर किसमें यूज किया जाता है, इंटीरियर में या एक्सटीरियर में? इसको कहीं भी यूज, देखो एक्सटीरियर में भी यूज किए जाते हैं, इंटीरियर में भी यूज किए जाते हैं. ज्यादा कम का तो नहीं कह सकते, इट डिपेंड्स डिजाइनर पे एंड क्लाइंट पे कि वो क्या चाहते हैं. जैसे कि ये समझ में आप देख सकते हो इंटीरियर में भी, जैसे आप लोगों ने आजकल पिंटरेस्ट पे देख रहे होंगे, यू गेट आपको इस टाइप के ग्रूव्स वाले बहुत सारे डिजाइंस दिखते होंगे. तो यू कैन इसको नेचुरल वुड से भी बना सकते हो, बट यू गेट पैनल्स लाइक दिस जो इंटरलॉक हो जाते हैं. पर ऑल्सो बिकॉज ये वुड के जैसा दिखता है, इफ़ यू सी इस इमेज में जो एक्सटीरियर इमेज है, दिस इज अ टेरेस डेक. तो इस इमेज में आपको जो भी मटीरियल दिख रहा है, जितना भी मटीरियल दिख रहा है, एवरीथिंग इज WPC. एंड अगर आपको, अगर मैं नहीं बताती कि दिस इज WPC, तो यू वुड थिंक कि ये नेचुरल वुड है, राइट? Yes, बिल्कुल नेचुरल वुड जैसा दिख रहा है. तो ऐसी जगह पे जहाँ पे हम चाहते हैं कि हम, जैसे नहीं हम लोग, अब ट्रेंड आने लगा है, पीपल वांट कि उनके टेरेस पे वुड फ्लोरिंग हो, है ना? बाथरूम में लोगों को वुड फ्लोरिंग चाहिए होती है, किचन में वुडन फ्लोरिंग चाहिए होती है. एंड इफ दे डोंट वांट टू यूज विट्रिफाइड टाइल्स, क्योंकि वो अल्टीमेटली फील हो, लाइक यू कैन फील कि वो टाइल्स ही हैं, देर नॉट वुड. तो आप टेरेसेस पे या ऐसी डेक वाली जगह पे जहाँ पे आप हमारे क्लाइमेट में वुड नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि वो बारिश में ख़राब हो जाएगी, वहाँ पे आप WPC यूज़ कर सकते हो क्योंकि उसका टेक्सचर, फील एंड मटीरियल समवॉट वुड जैसा ही होता है. ओके. तो आप पे डिपेंड करता है कि आप कहाँ, जहाँ यूज़ करना चाहो वहाँ कर सकते हो. ओके, थैंक यू. ओके, सो इन दिस इमेज यू कैन सी कि इसका डिज़ाइन ऐसा है इन पैनल्स का कि दे हैव इंटरलॉकिंग डिज़ाइन. अगर हम चाहें तो इसका नेक्स्ट इसी पैनल को इसमें इंसर्ट कर देंगे तो इट विल लुक लाइक अ सीमलेस डिज़ाइन. एंड इस तरह के बहुत सारे डिज़ाइंस एंड ऑप्शंस आते हैं WPC में. लेट मी शो यू अ फ्यू ऑप्शंस.
दिस इज विजिबल. सी, अगर आपको इस इमेज में दिख रहा हो तो इसमें आप देख सकते हैं कि आपको एक्सटीरियर जो फ्रंट है, फेस है इस WPC पैनल का, एक तो उसका टेक्सचर इट्स नॉट शाइनी और ग्लॉसी जैसे प्लास्टिक PVC पैनल्स होते हैं. दे लुक लाइक प्लास्टिक एंड दे फील लाइक प्लास्टिक, पर इसका टेक्सचर नेचुरल वुड जैसा है. ऐसा लग रहा है वुड में ही ग्रूव्स बने हुए हैं. एंड इफ यू नोटिस तो ये हॉलो है बीच में से, राइट? तो इसके हॉलो होने का फायदा एक ये होता है कि हम लोगों ने बात की थी कि एयर कैविटीज, वैक्यूम सील्ड एयर कैविटीज इंसुलेटिंग होती हैं, राइट? इंसुलेशन प्रोवाइड करती हैं. तो अगर हम इसकी क्लैडिंग कर देंगे एक ऐसी वॉल पे जो नॉर्मली बहुत गर्म होती है धूप से, अगर हम ऐसे हॉलो पैनल्स की क्लैडिंग उस पे कर देंगे तो, और सील करके, नॉट जस्ट ओपन कैविटीज, दीज नीड टू बी वैक्यूम सील्ड, तो क्या होगा कि ये एक एडिशनल लेयर ऑफ इंसुलेशन प्रोवाइड करेगा. तो आपका इंटीरियर स्पेस भी कूल डाउन हो जाएगा. एंड लाइक हम लोगों ने इंटीरियर सर्विसेज में भी बात की थी, इफ़ यू रिमेम्बर, तो कोई भी इंसुलेशन अगर हम एक्सटीरियर सरफेस पे प्रोवाइड करते हैं तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होती है एज़ कम्पेयर टू एनी इंसुलेशन ऑन द इंटीरियर सर्फेस. क्योंकि हम लोग अगर एक्सटीरियर सरफेस पे ही इंसुलेशन दे देंगे तो वॉल गर्म होने के पहले ही इंसुलेशन का एक लेयर आ जाती है, तो इट डजंट गेट एज हीटेड. सो अगर हम एक्सटीरियर में इस टाइप के हॉलो पैनल्स यूज़ करेंगे तो ऑब्वियसली वील सेव द कॉस्ट ऑफ यूजिंग एक्चुअल वुड. हम लोग ड्यूरेबिलिटी भी बढ़ा दे रहे हैं बिकॉज एक्सटीरियर रेन या टेम्परेचर डिफरेंसेस का फ़र्क स्ट्रक्चर पे नहीं पड़ेगा. एंड यू विल ऑल्सो इंसुलेट योर इंटीरियर स्पेस. लेट्स लुक एट सम अदर डिजाइंस. सी इन दिस यू कैन सी आई थिंक कि दो अलग पैनल्स हैं, एंड क्योंकि इनका डिज़ाइन जैसे है, सी एक ग्रूव में दूसरा टंग की तरह एडजस्ट हो जा रहा है, तो दिस क्रिएट्स अ एब्सोल्युटली सीमलेस डिज़ाइन. तो इसका जो इंस्टॉलेशन होता है वो इसी तरह से होता है. इनका डिज़ाइन ऐसे बना होता है कि आप एक बढ़िया जब अगर ये सेम कलर के एक साथ लगे होंगे पैनल्स, तो यू कैन नॉट टेल कि कहाँ पे एक पैनल ख़त्म हो रहा है, कहाँ दूसरा स्टार्ट हो रहा है. एंड दीज आर कॉल्ड फ्लूटेड वॉल पैनल्स क्लैडिंग. एंड एक एक्सटीरियर एप्लीकेशन दिखाते हैं. एक्सटीरियर में दीज आर ऑल WPC पैनल्स. तो इसमें नॉर्मल वुड से ज़्यादा आपको ऑप्शंस मिलते हैं, क्योंकि अगर आपको वुड से ऐसी क्लैडिंग क्रिएट करनी है तो यू विल हैव टू गेट इट, आपको स्किल्ड वर्कर्स चाहिए होंगे टू कट देम इनटू प्रॉपर थिन ग्रूव्स, एंड उसको असेंबल करना इज़ अ बिग टास्क. बट इफ़ यू जस्ट गेट WPC पैनल्स तो वो ऑलरेडी ऐसे डिज़ाइंस में आते हैं. ऑल यू हैव टू डू इज़ इंस्टॉल इट. इंटीरियर्स में, इंटीरियर्स का एप्लीकेशन ऐसे हो सकता है. सी इंटीरियर्स में आप फॉल सीलिंग में भी लगा सकते हो, क्योंकि दीज आर वेरी लाइट, क्योंकि ये कॉम्पोजिट होता है वुड का एंड प्लास्टिक का, तो दे आर वेरी लाइट वेट, विच इज़ वाई इसको फॉल सीलिंग में बहुत ईजिली यूज़ कर सकते हैं. तो आपके स्ट्रक्चर का लोड नहीं बढ़ाता है ये, एंड वॉल क्लैडिंग में तो यूज़ करते ही हैं. एंड यू ऑल्सो गेट अ लॉट ऑफ वेरिएशंस इन कलर्स एंड टेक्सचर्स जो आपको नॉर्मल नेचुरल वुड में नहीं मिलते. आपको या तो उसे स्टेन करना पड़ेगा या पेंट करना पड़ेगा. एंड वॉट दिस डज इज यू कैन ईजिली यू नो सेव द कॉस्ट ऑफ पेंटिंग एंड पॉलिशिंग वुड. सी
इसमें आपको इतने सारे कलर्स एंड वेरिएशंस मिलते हैं विच यू डोंट गेट इन वुड. अनदर डिज़ाइन इन WPC इज दिस. होल्ड ऑन, लेट मी शो यू. दिस इज अनदर डिज़ाइन. इसको आप स्टेयर केसेस में यूज कर सकते हो. सी दीज लुक लाइक दोज वुडन स्टेयर केसेस या बेंचेस और इवन पाथवेज. तो ये डेकिंग में यूज होते हैं, यू नो, अराउंड स्विमिंग पूल्स. स्विमिंग पूल्स के चारों तरफ इफ यू वॉन्ट अ वुडन फिनिश, बट यू कैन नॉट यूज वुड अराउंड द स्विमिंग पूल. दैट्स अ वेरी काउंटर इंटुएटिव थिंग टू डू, वरना आपकी वुड खराब हो जाएगी एंड आपको उसे मेंटेन रिप्लेस करना पड़ेगा. सो उसकी जगह आप ये WPC पैनल्स की डेकिंग कर सकते हो. एनी क्वेश्चंस? नो मैम, नो मैम। ओके. All right, then let's move on to the next one. Let's see. I think the advantages already discussed कर चुके थे last time, but let's go revise once. So one advantage is it has high density. So it's not porous. High density मतलब उसमें पोरोसिटी कम है, मतलब इट्स नॉट एज एब्जॉर्बेंट. तो वो ह्यूमिडिटी, मॉइस्चर, केमिकल्स उसको इतना इफेक्ट नहीं करते हैं जितना नॉर्मल वुड को करेंगे. एंड इट इज़ क्लीन एंड इट इज़ ओडरलेस. बिकॉज सम ऑफ द अदर वुड मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स जैसे प्लाई वुड होती है, MDF होता है, पार्टिकल बोर्ड होता है, हार्ड बोर्ड होता है, दीज आर ऑल्सो वुड मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट जिसके में जो वुड के वेस्ट प्रोडक्ट वेस्ट मटेरियल से बनाई जाती हैं. पर उसमें क्या होता है, रेजिन यूज होते हैं और उन रेजिन्स में यूजली यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन यूज होता है, जो कि अगर आप उसको उसकी कटिंग या सॉइंग कर रहे हो, उससे कोई भी फर्नीचर या कुछ भी बना रहे हो, तो उसका जो डस्ट होता है दैट कैरीज फ्यूम्स ऑफ फॉर्मेल्डिहाइड जो कि हार्मफुल होता है फॉर योर हेल्थ और एटलीस्ट द हेल्थ ऑफ द वर्कर्स जो भी उस स्पेस में है. बट इन WPC ऐसा कोई इशू नहीं होता. यू डोंट हैव एनी हार्मफुल गैसेस. इट्स नॉट टॉक्सिक. देन इट्स लाइट वेट एंड इट इज स्ट्रॉन्ग. लाइट वेट बिकॉज इट इज़ अ कॉम्पोजिट ऑफ वुड, दैट टू वुड वेस्ट वुड. सो सॉ डस्ट एंड सॉ वुड पल्प जो होता है वो दैट इज ऑलरेडी लाइट इन वेट. एंड उसके साथ प्लास्टिक ऐड होता है, तो अल्टीमेटली दिस कॉम्पोजिट मटीरियल इज इनहेरेंटली लाइट वेट एंड इट इज स्ट्रॉन्ग. एंड बिकॉज पल्प या पेस्ट से पेस्ट को मोल्ड करके ड्राई करके मैन्युफैक्चर किया जाता है, तो आप इसमें कई डिज़ाइंस बना सकते हो. जैसे हम लोगों ने अभी देखा ही, स्लैट्स, ग्रूव्स, फ्लूट्स, फ्लोटेड किसी भी डिज़ाइन में बनाया जा सकता है. इवन कर्व्ड डिज़ाइन में बनाया जा सकता है. एंड इसका टेक्सचर आप कोई भी टेक्सचर दे सकते हो, वुड का, किसी भी चीज़ का. एंड WPC में श्रिंकेज नहीं होता है, मीनिंग एक्सट्रीम टेम्परेचर डिफरेंसेस से इसमें एक्सपेंशन या कॉन्ट्रैक्शन नहीं होता. तो इट डजेंट इट स्टेज नॉर्मली वुड में या वुड मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स में भी लाइक प्लाईवुड या एनीथिंग. अगर एक्सट्रीम टेम्परेचर डिफरेंसेस होते हैं तो इट एक्सपैंड्स एंड देन इट कॉन्ट्रैक्ट्स. तो उसकी वजह से उसके ऊपर जो भी पेंट होता है या क्लैडिंग स्टिक की जाती है, इट इट बिकम्स वीकर. एंड ऑल्सो इट डजेंट स्वेल, मतलब अगर पानी के कॉन्टैक्ट में आता है, मॉइस्चर के कॉन्टैक्ट में आता है, तो ये नॉर्मल वुड की तरह स्वेलिंग या डिस्टॉर्ट नहीं होता है.
एंड इट इज ऑल्सो बैक्टीरिया एंड फंगस रेजिस्टेंट. तो इट्स ओवर द कोर्स ऑफ टाइम इट डजेंट रॉट. तो अगेन इट्स गुड, इट्स नॉट टॉक्सिक एंड इट वॉन्ट कॉज हेल्थ प्रॉब्लम्स. इट इज़ 100% वाटर प्रूफ. तो जहाँ पे पानी डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आ रहा है सर्फेस के, वहाँ पे भी यूज़ कर सकते हो. मतलब एक्सटीरियर में यूज़ हो सकता है, बाथरूम्स में यूज़ हो सकता है, किचन में यूज़ हो सकता है, क्योंकि पानी से इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता. देन इट इज़ 100% रिसाइक्लेबल. जैसे हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया कि वेस्ट प्रोडक्ट वुड वेस्ट प्रोडक्ट से बनता है, या पीनट्स के वेस्ट प्रोडक्ट से बन सकता है. एंड उसके बाद वंस इट इज़ यूज्ड इट डजन रॉट एंड इट कैन ईदर बी सैलवेज्ड, या फिर किसी डिमोलिशन के बाद उसको लेके आप रिसाइकल करके नया WPC बना सकते हो. तो देर इज़ एब्सोल्युटली नो वेस्ट इन्वॉल्व, ना इसके मैन्युफैक्चर में, ना लाइफ साइकिल में, ना डिस्पोजल में. देन इट इज़ 100% टर्माइट एंड बोरर प्रूफ. मीनिंग आप नेचुरल वुड में आप चाहे प्लाई यूज़ करो, प्लाई में भी दीमक लग जाती है एंड कीड़े लग जाते हैं. बट WPC में इवन दो ये वुड से बना है, आपको टर्माइट्स या इंसेक्ट्स की प्रॉब्लम नहीं होगी. एंड इट इज़ 100% फॉर्मेल्डिहाइड, फिनॉल एंड टॉक्सिक फ्री. लाइक आई जस्ट सेड, इसमें ऐसा कोई रेजन नहीं यूज़ होता है जिसमें फॉर्मेल्डिहाइड या यूरिया हो. तो इट्स नॉट टॉक्सिक टू योर हेल्थ ओवर द कोर्स ऑफ टाइम, या इवन अगर इसको कटिंग या इसका प्रोडक्शन में भी पीपल नो बडी इज एक्सपोज टू हार्मफुल फ्यूम्स एंड इट कैन ईजिली बी कट. मीनिंग अगर हमें सपोज अब नॉर्मली इस टाइप के पैनल्स आपको 10 इंच बाय 10 फिट के साइज़ में मिलते हैं, या 6 इंच बाय 10 फिट के साइज़ में मिलेंगे, तो ज़रूरी तो नहीं है आपकी स्पेस 10 फिट हाइट की ही हो, या एग्जैक्टली 6 इंचज़ के मल्टीपल्स में आपका स्पेस हो. तो यू नीड टू कट दीज पैनल्स समटाइम्स, या मे बी अराउंड अ विंडो आपको इसे कट करना पड़ेगा. तो यू कैन ईजिली डू दैट. जैसे प्लाई में आप कटिंग करते हो तो उसका एजेस ख़राब होती हैं, या उसे बहुत केयरफुली कट करना पड़ता है, पर इसमें ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होता. कैन ईजिली कट इट एंड गेट अ क्लीन एज. एंड इट ऑल्सो ऑफर्स हाई इम्पैक्ट रेजिस्टेंस. मीनिंग अगर इस पर कोई ठोकर लगती है, धक्का लगता है, या कुछ फर्नीचर टकराता है, तो ये खराब नहीं होगा. इट डजेंट डेंट ईजिली एंड इट ऑफर्स गुड नेल एंड स्क्रू होल्डिंग कैपेसिटी. मतलब आप इसे आराम से, सी इसका इंस्टॉलेशन ऐसा ही होता है कि यू स्टार्ट विद अ एक एंड से स्टार्ट करते हैं एंड वहाँ पे एक यू शेप का लिप लगाया जाता है एंड इसको इंसर्ट कर दिया जाता है उसमें. एंड देन यू स्क्रू द पैनल इन टू द वॉल, फिर नया पैनल लगाते हैं एंड फिर उसके दूसरे एंड पे उसे स्क्रू कर दिया जाता है. सो इसका इंस्टॉलेशन ही ऐसे होता है. एंड सो इट इट कैन होल्ड योर द स्क्रूज एंड नेल्स प्रॉपरली. देन वॉल्स दैट हैव WPC बोर्ड क्लैडिंग ऑफर गुड वाटर रेजिस्टेंस एंड मॉइस्चर रेजिस्टेंस. मतलब अगर हमें किसी वॉल को वाटर प्रूफ या फिर मॉइस्चर या डैम्पनेस प्रूफ बनाना है, तो हम इस पे WPC की क्लैडिंग कर सकते हैं. तो एक्सटीरियर्स में अच्छा यूज़ होता है इसका, या बेसमेंट्स में आप यूज़ कर सकते हो जहाँ पे रिटेनिंग वॉल होती है. क्योंकि नॉर्मली बेसमेंट की वॉल्स में अगर प्रॉपर डैम्प प्रूफिंग नहीं है, तो वहाँ पे सीलन बहुत ईजली आती है. तो उसके सरफेस पे आप इसकी क्लैडिंग कर सकते हो टू प्रिवेंट द डैम्पनेस. और इफ इट इज़ ऑलरेडी डैम्पिंग, तो उसके स्प्रेड रोकने के लिए. इट इज़ ऑल्सो फील्ड रेजिस्टेंट एंड इट कैन बी यूज फॉर मेकिंग ड्यूरेबल पार्टीशन और वॉल्स. मीनिंग इट अगर आप एक्सटीरियर्स में या ऐसी जगह पे यूज़ करते हो जहाँ पे धूप पड़ती है, तो धूप से इट वॉन्ट फेड लाइक सम मटीरियल्स डू. लाइक द PVC पैनलिंग फेड हो जाती है, या इवन सम टाइल्स जिसपे स्क्रीन प्रिंटिंग होती है,
that this won't fade. Any questions? No, ma'am. No, ma'am. No, ma'am. Okay. पीवीसी पैनल्स क्या होते हैं, किसी को पता है? पीवीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? मैम पॉलीविनाइल क्लोराइड। गुड. तो पॉलीविनाइल क्लोराइड एज अ मटेरियल इज अ प्लास्टिक पॉलीमर एंड इट इज इट कम्स इन टू फॉर्म्स. एक रिजिड होता है, एक फ्लेक्सिबल होता है. एंड जो रिजिड पीवीसी होता है वो यूजुअली पाइप्स एंड डोर्स बनाने के लिए यूज़ होता है. एंड जो फ्लेक्सिबल पीवीसी होता है दैट इज़ यूज फॉर मेकिंग पैनल्स एंड स्टफ. सो पीवीसी पैनल्स बेस समवॉट लुक लाइक डब्ल्यूपीसी पैनल्स, पर उसका सरफेस एक्चुअली व्हेन यू फील इट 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 फील्स लाइक प्लास्टिक. एंड ऑन द सर्फेस मे बी यू माइट नॉट बी एबल टू टेल द डिफरेंस बिटवीन अ पीवीसी पैनल और अ डब्ल्यूपीसी पैनल, पर दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है बिकॉज पीवीसी पैनल्स आर बेसिकली एंटायरली मेड आउट ऑफ प्लास्टिक एज कम्पेयर टू डब्ल्यूपीसी जिसमें कॉम्पोजिशन होता है दोनों का, वुड एंड प्लास्टिक. एंड बिकॉज बट सी डब्ल्यूपीसी पैनल्स आर स्टिल अ लिटिल एक्सपेंसिव क्योंकि उसके टेक्सचर्स अचीव करने में इट्स अ लिटिल लेबर इंटेंसिव, पर पीवीसी पैनल्स कंपेयर टू डब्ल्यूपीसी आर क्वाइट चीप, व्हिच इज़ व्हाई देर वेरी पॉपुलर बिकॉज पीपल यू नो दे कैन रेनोवेट देयर स्पेस एट अ फ्रैक्शन ऑफ द कॉस्ट. And it is budget friendly and they're also easy to install, but so are WPC panels. But cost का ही difference होता है. But when you what you're losing, what you're gaining in saving money is you're actually losing in the quality. Because WPC panels का जैसे आपने देखा, दे इवन इफ दे आर हॉलो उनका जो थिकनेस होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है. बट WPC panels आर क्वाइट थिन एंड दे डोंट होल्ड अप एज वेल एज WPC पैनल्स डू. लेट मी शो यू. सी आई एम गोइंग टू शो यू WPC पैनल एंड आई एम गोइंग टू शो यू अ PVC पैनल एंड यू कैन सी द डिफरेंस फॉर योर सेल्फ. This is a PVC panel. As you can see कि इसकी inherent thickness बहुत कम है, it's paper thin, but इसका जो construction है with that is hollow. It has hollow partitions in it, पर जो actual इसकी thickness है वो बहुत कम है. एंड एज कम्पेयर टू WPC पैनल्स जिनकी थिकनेस ही ज़्यादा होती है बिकॉज वो प्लास्टिक से बना होता है PVC, तो इट कैन बी क्रिएटेड इन वेरी थिन शीट्स एंड बॉन्डेड टू क्रिएट पैनल्स. बट WPC बिकॉज वो पेस्ट से क्रिएट होता है एंड इट इज़ मेड आउट ऑफ वुड, तो इट्स इट कैन नेवर बी दैट थिन. देर ऑल देर ऑलवेज
टाइल लाइक, इवन इफ दे आर दे डोंट हैव हॉलो स्पेसेस लाइक दिस, वो फिर भी टाइल जैसे थिक होंगे ही. सो दैट प्रोवाइड्स ड्यूरेबिलिटी. बट पीवीसी पैनल्स आर जस्ट फॉर क्लैडिंग, वो कोई स्ट्रक्चरल सपोर्ट नहीं प्रोवाइड करते हैं एंड दे आर नॉट एज ड्यूरेबल एज वेल, एंड उसका इम्पैक्ट रेजिस्टेंस भी उतना ज़्यादा नहीं होता है. मतलब अगर ठोकर लगेगी, फर्नीचर से धक्का लगेगा, तो वो इजिली डैमेज हो जाएंगे. दे कैन इवन टेयर. यू कैन, अगर थोड़ा लो क्वालिटी का पीवीसी पैनल आप लोगे, तो वो आप उसे हाथ से तोड़ भी सकते हो. एंड पीवीसी पैनल्स कैन बी प्रिंटेड विद एनी टेक्सचर, एनी टेक्सचर, बी इट मार्बल, वुड, एनीथिंग. सी आई विल शो यू वन एग्जाम्पल. दिस इज ऑल्सो अ पीवीसी पैनल, पर बट यू कैन, एज यू कैन सी कि अगर आप दूर से देखोगे तो इट माइट लुक लाइक वुड, बट द टेक्सचर, द फील इज नेवर देयर. लेट्स सी सम ऑफ द एडवांटेजेस ऑफ डब्ल्यू पी सी, आई एम सॉरी, पीवीसी पैनल्स. पीवीसी पैनल्स आर फायर रेजिस्टेंट, इवन दो ये प्लास्टिक के बने होते हैं. अगर इफ़ यू लाइट अ मैच अंडर इट, तो वो कुछ पोर्शन में वॉर्प होगा, श्रिंक होगा, एंड इट विल स्टार्ट श्रिंकिंग. इट डजेंट कैच फायर, जलने नहीं लगता है, एंड इट डजेंट मेल्ट, इट जस्ट स्टार्ट श्रिंकिंग. सो इट इज़ फायर रेजिस्टेंट एंड इट इज़ वाटर प्रूफ बिकॉज इट इज़ मेड एंटायरली आउट ऑफ प्लास्टिक, एंड इट डजेंट गेट अफेक्टेड बाय मॉथ और मिल्ड्यू, एसिड, हीट और लाइट, वाइब्रेशन और नॉइज. एंड इट कैन इमिटेट, मतलब किसी भी क्वालिटी वुड की, मतलब वुड, सॉरी, ओक या वॉलनट या रेड ओक वुड, कोई भी टाइप का वुड इसमें इमिटेट हो सकता है. मतलब आपको कोई भी टाइप के टेक्सचर इसमें मिल सकते हैं. देन इट इज़ एन आइडियल सब्स्टिट्यूट फॉर एल्यूमिनियम एंड वुड एंड अदर कॉम्पोजिट्स. मीनिंग अगर आपको एसीपी पैनल्स, एल्यूमिनियम कॉम्पोजिट पैनल्स जो होते हैं, या वुड या कोई और पैनल, जैसे आपको डब्ल्यूपीसी नहीं यूज़ करना है, या वुड, नेचुरल वुड या एल्यूमिनियम कॉम्पोजिट पैनल नहीं यूज़ करने बिकॉज देर आर बिट प्राइसी कंपेयर टू दिस, तो आप ये इजीली सब्स्टिट्यूट कर सकते हो उसकी जगह. एंड इट हैज़ हाई थर्मल एंड अकोस्टिक इंसुलेशन प्रॉपर्टीज. सी, बिकॉज अगेन इट हैज़ हॉलो ग्रूव्स इनसाइड इट, तो दैट प्रोवाइड्स अ गुड थर्मल एंड अकोस्टिक इंसुलेशन, अगर सील्ड है प्रॉपरली तो, नहीं तो नहीं. देन इट हैज़, इट इज़ फ्लेम रिटार्डेंट एंड सेल्फ एक्सटिंग्विशिंग. लेट मी शो यू समथिंग. Plans inevitably change. With roadmaps and Jira software, quickly adapt and adjust to changing priorities. Staying in sync has never been easier. Get
See, this is what happens. See, ये एक वुड पीवीसी पैनल लिए हुए हैं एंड अगर उससे होल्ड ऑन एंड उसको साफ कर सकते हैं. दिस इज अ हाई क्वालिटी पीवीसी पैनल. सो इट इज सेल्फ एक्सटिंग्विशिंग और इट डजंट बर्न एट ऑल. Along with the fact that it is self-extinguishing, it is also it doesn't absorb moisture and it has anti-shock qualities. Means agar koi vibration hota hai, like if whether there's a earthquake or something, it can withstand it. And any color and texture on PVC panels is long lasting and it doesn't fade easily. And it has a smooth surface, which is why it can easily be printed with any design, any pattern or any texture. The texture of the panel itself is very light and they're very lightweight and portable. And they can be constructed easily and they can also be transported very easily. And if you need to cut it into a certain shape, that can be also done very easily. And any normal carpentry tools can be used to work this material. And PVC boards can also be nailed or sawed or drilled or pasted on top of wall surfaces or ceilings. Okay, so ये आपके basic panels हैं. There is one more panel that I would like to discuss, जो charcoal panels होते हैं. They're fairly new and they're last एक दो साल में ही release हुए हैं into the market. And we're going to talk about it in the next class. And until then, हम लोगों ने जो भी materials discuss कर लिए हैं, like gypsum boards, WPC panels, PVC panels. These are boards and panels जो हम लोग normally directly wall पे लगा सकते हैं. एंड अगर सस्पेंड करना है सीलिंग से तो यू जस्ट नीड अ फ्रेम. एंड इन द फॉलोइंग क्लास वी विल टॉक अबाउट दीज. होल्ड ऑन. See, out of these, we have discussed gypsum, exposed concrete, paint tiles. ये तो already पढ़ चुके हैं, तो we don't have to do this क्योंकि इसके case studies and market surveys आप already पिछले semesters में कर चुके हो.
जिप्सम बोर्ड्स, WPC पैनल्स एंड PVC पैनल्स, ऐसे मटेरियल्स होते हैं, एंड चारकोल पैनल्स जो हम लोग नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे, जो हम लोग डायरेक्टली वॉल पे इंस्टॉल कर सकते हैं. देन देयर कम्स लैमिनेट एंड वेनियर्स, जिनको एक बेस की ज़रूरत होती है. तो यू नीड टू क्रिएट अ फ्रेमवर्क एंड उसके ऊपर प्लाईवुड लगाया जाता है, देन यू पेस्ट लैमिनेट्स एंड वेनियर्स ऑन टॉप ऑफ इट. दैट ऑल्सो वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास. एंड अभी रिमेनिंग 1 आवर में आपको जो असाइनमेंट पहले दिया गया था वो आप फिनिश करोगे. जैसे आप मार्केट सर्वे की फाइल्स बनाते थे, सैम्पल्स एंड उसके बारे में उसकी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बोली थी लास्ट टाइम, आप वैसे ही फाइल बना सकते हो. एंड सैम्पल्स, अभी यू डोंट हैव टू गेट सैम्पल्स, यू जस्ट नीड टू फिल इन द इंफॉर्मेशन. एंड जब इवेंचुअली आफ्टर अ फ्यू मंथ्स होपफुली अगर मार्केट्स ओपन हो जाएंगे तो देन यू कैन गेट सैम्पल्स, बट लीव स्पेस फॉर देम. पर अभी इंफॉर्मेशन प्रॉपर फाइल में बना लो. यू हैव 1 आवर टू डू दैट. स्टार्ट वर्किंग ऑन इट अभी से. ओके, आपको मोस्टली सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी आपको गूगल पे मिल सकती है. एंड एनी इन्फॉर्मेशन लाइक आई सेड लास्ट टाइम जो नहीं मिले, यू कैन कॉल अप द रिटेलर्स. आपको एप्स, फॉर एग्जांपल, लेट मी शो यू, होल्ड ऑन. See, what you can do is, for example, I want to search for PVC panels. So I'll just type PVC panels and search. And for it, or you can just search PVC panels in Kanpur. And okay, the assignment was कि आपको जो भी मटेरियल्स पढ़ाए गए हैं फॉर नाउ, कवर, जिप्सम बोर्ड्स, WPC पैनल्स एंड PVC पैनल्स, ये तीन मटेरियल्स, पैनलिंग मटेरियल्स कि आपको रेट्स फाइंड आउट करने हैं, ग्रेड्स फाइंड आउट करने हैं. मतलब फॉर एग्जांपल आई विल टेल यू, PVC पैनल्स में यू गेट थ्री क्वालिटीज़. वन इज़ द चीपेस्ट, जो आपको बहुत ही लाइट वेट होगा, बहुत ही फ्लिम्जी होगा, and that you get for 50 rupees per square feet. Then uska thoda medium quality hoti hai, and that you get for 60 to 75 rupees per square feet. And then you get commercial grade PVC panels, jo bahut hi heavy weight hote hain, thick hote hain, and they are high impact resistant, and that you get for 85 to 90 rupees per square feet. To aapko grades find out karne hain ki kitne किस क्वालिटी में मिलते हैं एंड उन सब का रेट क्या है. यू कैन डोंट जस्ट से कि इतने से इतने, लाइक आई कुड हैव टोल्ड यू कि PVC पैनल्स आपको 50 टू 90 रुपीस पर स्क्वायर फीट में मिलते हैं, होता है, दैट्स ट्रू, बट व्हाट आर द स्टॉप्स, व्हाट आर द बेंचमार्क्स बिटवीन दोज, फाइंड दैट आउट, क्योंकि आपको काम आएगा ये. एंड साइजेस, थिकनेसेस, टाइप्स, फिनिशेस, आई थिंक दैट वॉज इट. चेतना, वॉज देयर समथिंग एल्स? No, ma'am. These were the topics which have been covered. Okay. So this was your assignment, and इसे जो compile करेंगे वो जैसे आप market survey करते हो वैसी file में कर सकते हो. Comment sheets में just write down एक एक material का details, and उसके साथ में आप बाद में samples attach कर सकते हो. Ma'am, you also asked for the local names. Right, local names. फॉर एग्ज़ाम्पल जिप्सम पैनल को लोकल उसमें क्या कहते हैं, क्योंकि यू कैंट ऑलवेज रिलाई ऑन थिंग्स लाइक दिस. आपको क्योंकि एज अ डिज़ाइनर आपको वेंडर से बात करनी होती है, क्लाइंट से बात करनी होती है, फेलो डिज़ाइनर से बात करनी होती है, और ऑल्सो लेबर से बात करनी होती है. तो जो वेंडर्स होते हैं वो जिस नाम से बोलते हैं किसी मटीरियल को, वही लेबर समझेगा. तो लोकल नेम क्या होता है इन मटेरियल्स का, वो फाइंड आउट करना है आपको.
ओके सो नाउ बैक टू यू कैन सर्च पीवीसी पैनल्स इन कानपुर एंड आपके सामने ये सब ऑप्शंस आ जाएंगे. यू विल गेट दीज रिटेलर्स एंड वेंडर्स जो ये मटेरियल सेल करते हैं एंड यू कैन कॉल देम बिकॉज इन स्टोर्स के कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन भी होती है. आप इन्हें कॉल करके रेट्स इंक्वायर कर सकते हो, ठीक है. एंड इफ अगर वो ठीक से रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं तो जस्ट टेल देम दैट यू आर अ डिज़ाइनर एंड यू वांट टू बाय फ्रॉम देम, तो वो आपको अच्छे से आपसे अच्छे से डील करेंगे, ठीक है. सो यू डोंट हैव टू, आपको मार्केट सर्वे के लिए आई एम नॉट आस्किंग यू गाइज टू गो आउट, शॉप्स पे जाने की ज़रूरत नहीं है अभी. आई अंडरस्टैंड अभी ऐसा सिचुएशन नहीं कि यू कैन गो आउट एंड डू मार्केट सर्वे, बट यू कैन ऑलवेज कॉल पीपल अप. सो अभी स्टार्ट वर्किंग ऑन इट, ओके. एनी क्वेश्चंस, एनी डाउट्स? नो मैम. ओके.